ये है मेरे भाई माशाल्लाह बिल्कुल एक नंबर और प्योर ब्रीड। आप इनके नकोड़े भी चेक कर लें और दुम वगैरह भी आप चेक कर लें। माशाल्लाह सारी बकरियों की 9 बकरियां और एक ये ब्रीडर है माशाल्लाह। इसकी लंबाई चौड़ाई भी देख लें और नस्ल भी देख लें मेरे भाई माशाल्लाह। एक नंबर की पहचान यही होती है। दुम आप सब बकरियों की देख लें और एक ब्रीडर 9 पट्ठे इंशाल्लाह ताला आपको कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में करके देंगे। लेकिन अगर आप जल्दी रब्ता कर लेते हैं साबिर गोट फार्म की तरफ से ये लॉट आपको मिल जाएगी इंशाल्लाह ताला।